पिछली वीडियो में आपने देखा दोस्तों कि किस तरह से मोनोब्लॉक को ओपन किया गया। इस वीडियो में आप सीखेंगे मोनोब्लॉक की मुकम्मल फ़िटिंग का तरीक़ेकार, जिसमें बेरिंग किस तरह से इंस्टॉल किए जाते हैं, इसकी मैकेनिकल सील किस तरह चेंज की जाएगी और मोटर की फ़िटिंग के तरीक़ेकार दोस्तों आपके साथ मुकम्मल शेयर किया जाएगा। तो वीडियो को मुकम्मल वॉच करें दोस्तों, और वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम मोटर की जितने भी पार्ट्स हैं उनकी अच्छी तरीके से हम सफाई कर लेंगे, ताकि जब हम फिटिंग करें तो हमें कोई किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े, क्योंकि मोटर ने ज़रा सी हवा ले ली तो लीकेज का मसला बन जाएगा।